हेलो दोस्तों, नमस्कार। इंडियन रेल मुसाफिर चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज की जो ट्रेन जानकारी है वो है केएसआर बेंगलुरु करवर एक्सप्रेस, जो वाया कुनिगल होकर चलती है। अगर आपने कभी इस ट्रेन में सफर किया है तो प्लीज कमेंट करके जरूर बताएं। तो चलिए दोस्तों, इस वीडियो को शुरू करते हैं। वीडियो को शुरू करने से पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि अगर अभी तक आपने मेरा चैनल जो है सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन जरूर दबाएं ताकि आपको लेटेस्ट वीडियोस की नोटिफिकेशन मिलती रहे। दोस्तों, आज की जो ट्रेन जानकारी है वो है बेंगलुरु कारवार एक्सप्रेस के बारे में, जो कि वाया कुनिगल होकर चलती है। बेंगलुरु कारवार एक्सप्रेस जो है हफ्ते में 4 दिन चलती है। बेंगलोर से ये हर ट्रेन जो है हर बुधवार, बृहस्पतिवार, शुक्रवार और शनिवार को रवाना होती है। 17 घंटे 15 मिनट में अपनी जर्नी जो है कवर करती है। बेंगलोर से कारवार तक इसके तकरीबन 27 स्टेशन हैं और 628 किलोमीटर 761 किलोमीटर की दूरी जो है ये कवर कर लेती है। 36 किलोमीटर पर आवर मेल एक्सप्रेस टाइप की ट्रेन है। साउथ वेस्टर्न रेलवे जोन जो है इसे ऑपरेट करता है। अगर इसके टिकट किराए के बारे में बात करें तो मैं जो अभी आपको टिकट किराया बताऊंगा केएसआर बेंगलुरु कारवार एक्सप्रेस का, वो बेंगलुरु सिटी जंक्शन से कारवार तक का होगा। बाकी आप अपडेटेड और सही किराया जो है रेलवे की वेबसाइट पे जाके जरूर चेक कर लें। इसमें वैसे सेकंड एसी, थर्ड एसी, स्लीपर क्लास और जनरल क्लास के डिब्बे हैं। बेंगलुरु कारवार एक्सप्रेस में अगर टिकट किराए के बारे में बात करें तो इसमें सेकंड एसी के कोच का जो किराया है वो है 1505 रुपये, जिसमें रिजर्वेशन चार्ज, बेस फेयर चार्ज, जीएसटी चार्ज और कोई चार्ज नहीं शामिल होता है। ये मेल एक्सप्रेस टाइप की ट्रेन है, इसलिए इसमें कोई सुपरफास्ट चार्ज जो नहीं जोड़ा जाता है। ये अपडेटेड और सही किराया नहीं है। सही किराया जानने के लिए आप रेलवे की वेबसाइट या टिकट काउंटर पे जाके कंफर्म कर लें। थर्ड एसी का जो किराया है वो है 1075 रुपये, जिसमें रिजर्वेशन चार्ज, बेस फेयर चार्ज, जीएसटी चार्ज शामिल होता है। दोस्तों, ये जो मैं आपको किराया बता रहा हूँ ये केएसआर बेंगलुरु सिटी जंक्शन से कारवार तक का बता रहा हूँ। बाकी आप अपडेटेड और सही किराया जो है रेलवे की वेबसाइट पे जाके जरूर चेक कर ले। इसके अलावा केएसआर बेंगलुरु सिटी कारवार एक्सप्रेस जो वाया कुनिगल होकर चलती है, इसमें स्लीपर क्लास के कोच भी हैं। स्लीपर क्लास का जो किराया है वो है 400 रुपये। इसमें सिर्फ रिजर्वेशन चार्ज और बेस फेयर चार्ज शामिल होता है। इसमें कोई और चार्ज जो है नहीं शामिल होते। तो ये अपडेटेड और सही किराया नहीं है। सही किराया जानने के लिए आप रेलवे की वेबसाइट या टिकट काउंटर पर जाके जरूर कंफर्म कर लें। इसके अलावा बेंगलुरु कारवार एक्सप्रेस में जर्नल अनरिजर्व डिब्बे भी हैं। जर्नल अनरिजर्व डिब्बों का जो किराया है वो है 180 रुपये के करीब। ये किराया आप किसी भी रेलवे टिकट काउंटर या वेबसाइट पे जाके कंफर्म कर सकते हैं। सही किराया आपको वहाँ से पता लग जाएगा। तो चलिए दोस्तों, इस वीडियो को आगे बढ़ाते हैं और बात करते हैं केएसआर बेंगलुरु सिटी जंक्शन से कारवार तक चलने वाली बेंगलुरु कारवार एक्सप्रेस जो वाया कुनिगल होकर चलती है उसका टाइम टेबल क्या है और जान लेते हैं इसके कौन कौन से स्टेशन हैं। केएसआर बेंगलुरु सिटी जंक्शन कारवार एक्सप्रेस जो है हफ्ते में 4 दिन चलती है। बेंगलुरु सिटी जंक्शन से हर बुधवार, वीरवार, बृहस्पतिवार, शुक्रवार और शनिवार को ये रवाना होती है। शाम के 7:15 पे ये 8 नंबर प्लेटफॉर्म से रवाना होती है और इसके तकरीबन 27 स्टेशन हैं। 628 किलोमीटर का दूरी जो है ये कवर करती है। उसके बाद ये ट्रेन जो है यशवंतपुर जंक्शन में पहुँचती है शाम के 7:28 पे और 7:30 पे वहाँ से रवाना हो जाती है। इसका यहाँ पर 2 मिनट का स्टॉप है और 6 किलोमीटर की दूरी जो है कवर कर चुकी होती है। उसके बाद केएसआर बेंगलुरु सिटी जंक्शन कारवार एक्सप्रेस जो है वो कुनिगल स्टेशन में पहुंचती है रात के 8:34 पे और 8:35 पे वहां से रवाना हो जाती है। इसका यहाँ पर 1 मिनट का स्टॉप है और 72 किलोमीटर की दूरी जो है ये कवर कर चुकी होती है। उसके बाद केएसआर बेंगलुरु सिटी जंक्शन कारवार एक्सप्रेस जो है वो अपने अगले स्टेशन बीजी नगर में पहुंचती है। बीजी नगर में ये ट्रेन जो है रात के 9 बजे के करीब पहुंचती है और 9 बजे ही वहां से रवाना हो जाती है। इसका यहाँ पर 1 मिनट का स्टॉप है और केएसआर बेंगलुरु सिटी जंक्शन से कारवार की बीजी नगर की जो दूरी है 105 किलोमीटर के करीब जो है कवर कर चुकी होती है। उसके बाद ये ट्रेन जो है अपने 5वें स्टेशन श्रवणा बेलागोला में पहुंचती है। श्रवणा बेलागोला में ये ट्रेन जो है रात के 9:24 पे पहुंचती है और 9:25 पे वहां से रवाना हो जाती है। इसका यहाँ पर 1 मिनट का स्टॉप है और 138 किलोमीटर की दूरी जो है ये कवर कर चुकी होती है। उसके बाद ये ट्रेन जो है छनराया पटना स्टेशन में पहुंचती है। छनराया पटना स्टेशन में रात के 9:34 पे पहुंचती है और 9:35 पे वहां से रवाना हो जाती है। इसका यहाँ पर 1 मिनट का स्टॉप है और 146 किलोमीटर की दूरी जो है कवर कर चुकी होती है। उसके बाद ये ट्रेन जो है हसन जंक्शन में पहुंचती है। हसन जंक्शन में ये रात के 10:50 पे पहुंचती है और 11 बजे वहां से रवाना हो जाती है। इसका यहाँ पर 10 मिनट का स्टॉप है और 180 किलोमीटर की यात्रा जो है ये बेंगलोर से हसन जंक्शन तक कवर कर चुकी होती है। उसके बाद केएसआर बेंगलुरु कारवार एक्सप्रेस जो वाया कुनिगल होकर चलती है वो
सकलेशपुर में पहुंचती है रात के 12:05 पे और 15 मिनट बाद 12:25 पे 20 मिनट पे वहाँ से रवाना हो जाती है। उसके बाद ये ट्रेन जो है सुब्रमण्य रोड में पहुंचती है रात के 3:20 पे और 3:25 पे वहाँ से रवाना हो जाती है। इसका यहाँ पर 5 मिनट का स्टॉप है। उसके बाद ये ट्रेन जो है कर्नाटका के ही यडामंगला स्टेशन में रात के 3:40 पे पहुंचती है और 3:42 पे वहाँ से रवाना हो जाती है। इसका यहाँ पर 2 मिनट का स्टॉप है। और उसके बाद ये ट्रेन जो है कबका पुटूर स्टेशन में पहुंचती है। कबका पुटूर में ये ट्रेन जो है सुबह 4:13 पे पहुंचती है और 4:15 पे वहां से रवाना हो जाती है। इसका यहाँ पर 2 मिनट का स्टॉप है। उसके बाद KSR बेंगलुरु सिटी जंक्शन कारवार एक्सप्रेस जो वाया कुनिगल होकर चलती है बंटावाला स्टेशन में पहुंचती है सुबह 4:43 पे और 4:45 पे वहां से रवाना हो जाती है। इसका यहाँ पर 2 मिनट का स्टॉप है और 345 किलोमीटर की दूरी जो है कवर कर चुकी होती है। उसके बाद ये ट्रेन जो है मंगलुरु जंक्शन में पहुंचती है सुबह 5:33 पे और 5:35 पे वहां से रवाना हो जाती है। इसका यहाँ पर 2 मिनट का स्टॉप है। उसके बाद बेंगलुरु कारवार एक्सप्रेस जो वाया कुनिगल होकर चलती है वो मंगलुरु सेंट्रल में पहुंचती है सुबह 5:55 पे और 6:15 पे वहां से रवाना हो जाती है। इसका यहाँ पर 20 मिनट का स्टॉप है और यहाँ पर इसका इंजन जो है रिवर्स भी होता है। उसके बाद ये ट्रेन जो है सुराथकल में पहुंचती है। सुराथकल में ये सुबह 7:07 पे पहुंचती है और 7:08 पे वहां से रवाना हो जाती है। इसका यहाँ पर 1 मिनट का स्टॉप है। मुल्की स्टेशन में ट्रेन जो है सुबह 7:17 पे पहुंचती है और 7:18 पे वहां से रवाना हो जाती है। इसका यहाँ पर 1 मिनट का स्टॉप है और 1 नंबर प्लेटफॉर्म पे आकर रुकती है। उडुपी में यह ट्रेन जो है सुबह 7:51 पे पहुंचती है और 7:52 पे वहां से रवाना हो जाती है। इसका यहाँ पर 1 मिनट का स्टॉप है और 2 नंबर प्लेटफॉर्म पे आकर रुकती है। उसके बाद बारकूर स्टेशन में ये ट्रेन जो है सुबह 8:05 पे पहुंचती है और 8:06 पे वहां से रवाना हो जाती है। इसका यहाँ पर 1 मिनट का स्टॉप है और 1 नंबर प्लेटफॉर्म पे आकर रुकती है। और बेंगलोर से बारकूर की जो दूरी है 524 किलोमीटर के करीब जो है ये कवर कर चुकी होती है। उसके बाद ये ट्रेन जो है अपने अगले स्टेशन कुंडापुरा में पहुंचती है। कुंडापुरा में ये सुबह 8:21 पे पहुंचती है और 8:22 पे वहां से रवाना हो जाती है। इसका यहाँ पर 1 मिनट का स्टॉप है और 2 नंबर प्लेटफॉर्म पे आके ये ट्रेन जो है रुकती है। उसके बाद ये ट्रेन जो है बायंदूर मुकम्बिका रोड में सुबह 9:11 पे पहुंचती है और 9:12 पे वहां से रवाना हो जाती है। इसका यहाँ पर 1 मिनट का स्टॉप है और 1 नंबर प्लेटफॉर्म पे आके ये ट्रेन जो है रुकती है। उसके बाद ये ट्रेन जो है भटकल स्टेशन में रात के सुबह के 9:40 के करीब पहुंचती है और 9:40 पे ही वहां से रवाना हो जाती है। इसका यहाँ पर 1 मिनट का स्टॉप है। यहाँ पर ये 1 या 2 नंबर प्लेटफॉर्म पे आकर रुकती है और बेंगलोर से यहाँ तक की जो दूरी है 615 किलोमीटर के करीब जो है कवर कर चुकी होती है। उसके बाद KSR बेंगलोर कारवार एक्सप्रेस जो है वो मुर्देश्वर स्टेशन में पहुंचती है सुबह 10:09 पे और 10:10 पे वहां से रवाना हो जाती है। इसका यहाँ पर 1 मिनट का स्टॉप है और ये जो ट्रेन है यहाँ पर 1 नंबर प्लेटफॉर्म पे आकर रुकती है और 635 किलोमीटर की दूरी जो है कवर कर चुकी होती है। उसके बाद बेंगलुरु कारवार एक्सप्रेस जो है वो होनावर स्टेशन में पहुंचती है सुबह 10:40 पे और 10:41 पे वहां से रवाना हो जाती है। इसका यहाँ पर 1 मिनट का स्टॉप है और 1 नंबर प्लेटफॉर्म पे आके ये ट्रेन जो है रुकती है। उसके बाद ये ट्रेन जो है कुमटा स्टेशन में पहुंचती है। कुमटा स्टेशन में सुबह 10:55 पे पहुंचती है और 10:56 पे वहां से रवाना हो जाती है। इसका यहाँ पर 1 मिनट का स्टॉप है और 1 या 2 नंबर प्लेटफॉर्म पे आके ट्रेन जो है रुकती है। उसके बाद ये ट्रेन जो है गोकर्णा रोड में पहुंचती है सुबह 11:17 पे और 11:18 पे वहां से रवाना हो जाती है। इसका यहाँ पर 1 मिनट का स्टॉप है और 1 नंबर प्लेटफॉर्म पे आके ये ट्रेन जो है रुकती है और 592 किलोमीटर की यात्रा जो है ये कवर कर चुकी होती है। उसके बाद KSR बेंगलुरु कारवार एक्सप्रेस जो है वो अपने सेकंड लास्ट स्टेशन अनकोला में पहुंचती है। अनकोला जो है कर्नाटका का ही एक स्टेशन है और इस ट्रेन का सेकंड लास्ट स्टेशन है। अनकोला में ये ट्रेन जो है सुबह 11:35 पे पहुंचती है और 11:36 पे वहां से रवाना हो जाती है। इसका यहाँ पर 1 मिनट का स्टॉप है और 1 नंबर प्लेटफॉर्म पे आके ये ट्रेन जो है रुकती है और तकरीबन 721 किलोमीटर की यात्रा जो है ये कवर कर चुकी होती है यहाँ तक। उसके बाद बेंगलुरु कारवार एक्सप्रेस जो है वो अपने आखिरी स्टेशन कारवार कर्नाटका में दोपहर के 12:30 पे पहुंचती है और 1 नंबर प्लेटफॉर्म पे जाके ये यात्रा जो है समाप्त कर लेती है। यहाँ तक की जो दूरी है ये ट्रेन जो है 761 किलोमीटर के करीब जो है कवर कर चुकी होती है। दोस्तों इसी के साथ बेंगलुरु कारवार एक्सप्रेस जो वाया कुनिगल होकर चलती है उसकी वीडियो जो है समाप्त होती है। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो प्लीज कमेंट करके जरूर बताएं, या अगर आप चाहते हैं कि आपकी कोई फेवरेट ट्रेन पे मैं वीडियो बनाऊं तो भी कमेंट करके जरूर बताएं। इस वीडियो को एंड तक देखने के लिए शुक्रिया। इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर जो करें, ज़्यादा से ज़्यादा
लाइक जरूर करें और बाकी इन वीडियोस को भी देखें और लाइक और शेयर जरूर करें ताकि इन्फॉर्मेशन बाकी लोगों तक भी पहुंचती रहे। या अगर आप नए हैं या अगर अभी तक आपने मेरा चैनल जो है सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब जरूर कर लें और साथ में बेल आइकन दबाएं ताकि आपको लेटेस्ट वीडियोस की नोटिफिकेशन मिलती रहे। धन्यवाद दोस्तों इस वीडियो को देखने के लिए। आपका दिन शुभ हो।